So in this video, I will tell you how to become a cabin crew. इस वीडियो को देख लो, आपके सारे के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे रिलेटेड टू cabin crew. सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कॉपी और पेन ले आओ, क्योंकि जो चीजें मैं बताने वाला हूँ उसके नोट्स बना लेना. हम बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप जाने वाले हैं कैबिन क्रू के प्रोसेस के लिए. So let's begin this video. So first thing is eligibility criteria. So the minimum requirement for becoming a cabin crew. First qualification 12th pass. And the second one is BMI, जो आपका weight and height है, जो weight into height होता है. एंड अपना जो BMI है आप उसको बढ़ा या घटा भी सकते हैं बाय गेनिंग एंड लूजिंग द वेट. सो द मिनिमम हाइट रिक्वायरमेंट फॉर बिकमिंग अ कैबिन क्रू फॉर गर्ल्स इज 157 सेंटीमीटर एंड फॉर बॉयज इज 170 सेंटीमीटर. सो द नेक्स्ट पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी पूरी बॉडी पे कहीं पे भी विजिबल नहीं होना चाहिए कोई भी टैटू. लाइक आपके हाथों पे, आपके गले पर या फिर आपके चेहरे पर कहीं पे भी कोई भी टैटू विजिबल नहीं होना चाहिए. एंड अगर आपके पूरे शरीर पर कहीं पे भी टैटू है, सो दिस माइट क्रिएट अ प्रॉब्लम फॉर यू. So the next point I'm sharing with you all from my own personal experience that you should not be a colorblind person. And अगर आपको नहीं पता है कि आप colorblind person हो या नहीं हो, so आप just simply go to the Google and search color blindness test and आपके पास रिजल्ट आ जाएंगे. उसके अंदर आपको बहुत सारे प्लेट्स मिल जाएंगे जिसके अंदर नंबर्स लिखे होंगे. अगर आप उन नंबर्स को पढ़ पा रहे हैं so आप colorblind person नहीं हैं, एंड अगर आप उन नंबर्स को नहीं पढ़ पा रहे हैं तो आप colorblind person हैं. सो द नेक्स्ट पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी स्किन के ऊपर कहीं पे भी पिंपल, स्कार या ब्लेमिशेस नहीं होने चाहिए. एंड अगर आपके स्किन के ऊपर कहीं पे भी हैं, सो अगर आप उसको मीडियम कवरेज कंसीलर से कवर कर सकते हैं देन देयर इज नो प्रॉब्लम. एंड अगर आप फेयर नहीं है और आपकी स्किन थोड़ी डस्टी है देन यू कैन स्टिल अप्लाई फॉर द कैबिन क्रू इंटरव्यू. सो नाउ सेकंड स्टेप, आफ्टर कंप्लीटिंग ऑल दिस बेसिक क्राइटेरिया, अगर आपने अभी 12th को पास किया है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं. बट अगर आप अभी 11th में या फिर 12th में हैं, यू कैन स्टिल अप्लाई फॉर द कैबिन क्रू इंटरव्यू. आपको उससे बहुत सारे नॉलेज मिल जाएगी. एंड आफ्टर 12th अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन या फिर डिप्लोमा किया हुआ है, यू कैन स्टिल अप्लाई फॉर द कैबिन क्रू इंटरव्यू. यू कैन गो फॉर द वॉक इन इंटरव्यू. सो मेरे बालों को इग्नोर करना, बहुत ज्यादा मैसी हो रखे हैं. सो लेट्स कम टू द टॉपिक. सो देयर आर टू टाइप ऑफ इंटरव्यू. फर्स्ट इज जिसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ता है, एंड द सेकंड वन इज वॉक इन इंटरव्यू जिसके लिए आप खुद जाकर अप्लाई करते हैं. एंड इफ यू वांट कि मैं इसके ऊपर सेपरेट वीडियो बनाऊं, सो मुझे लाइक बटन के नीचे कमेंट कर देना कि इसके ऊपर वीडियो बनाऊं, तो आई विल मेक अ सेपरेट वीडियो ऑन इट. सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट द ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट. अगर आप किसी भी अकेडमी को ज्वाइन करते हैं तो सारा का सारा क्रेडिट वो ले लेते हैं कि हमारे सिखाने की वजह से या फिर सिर्फ हमारी वजह से तुम्हारी जॉब मिली है. बट स्टिल आपने अगर कोई भी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं किया है, यू कैन स्टिल क्रैक द इंटरव्यू. एंड इतना तो हम सब कैपेबल होते हैं कि हम बिना किसी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के इंटरव्यू दे सकते हैं. सो आई एम सजेस्टिंग ऑल ऑफ यू कि अगर आपने अभी 12th पास किया तो सीधे डायरेक्टली इंटरव्यू के लिए अप्लाई कर दो. उससे आपको नॉलेज भी मिल जाएगी एंड आपको पता भी चल जाएगा कि इंटरव्यू में क्या क्या होता है. सो आई एम सजेस्टिंग ऑल ऑफ यू गाइस कि अगर आपने अभी 12th पास किया है तो आप सीधे इंटरव्यू के लिए जाइए. आई हैवंट गिवन एनी इंटरव्यू येट बिकॉज आई जस्ट कंप्लीटेड माई डिप्लोमा फ्रॉम माई फ्रैंकलिन इंस्टीट्यूट एंड आफ्टर दिस ऑल दिस पेंडेमिक हैपेंड एंड आई एम ऑल्सो वेटिंग फॉर द कैबिन क्रू इंटरव्यू. सो आई विल शेयर एवरीथिंग विच आई नो विद ऑल ऑफ यू गाइस. एंड कुछ भी गलत नॉलेज नहीं दूंगा, ये गारंटी मेरी है. एंड ये सारे के सारे नॉलेज मैंने अपने टीचर्स और गूगल से सीखी है. सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट द रिज्यूमे. सो द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग बिफोर योर इंटरव्यू इज योर रिज्यूमे. आप अपने रिज्यूमे से बहुत अच्छा इंप्रेशन शो कर सकते हैं अपने इंटरव्यूअर के सामने. सो डोंट गिव टू मच डिटेल इन द रिज्यूमे, क्योंकि सिर्फ इंटरव्यूअर के पास 40 सेकेंड से 1 मिनट का समय होता है जिसके अंदर आपको पूरा वो रिज्यूमे पढ़ लेता है, क्योंकि किसी के पास भी इतना टाइम नहीं है कि आपका पूरे दिन वो रिज्यूमे पढ़ता रहे. सो don't give too much detail in the resume. So the third point is grooming matter a lot. जब आप किसी भी इंटरव्यू के लिए जाते हैं, सो इंटरव्यूअर आपको देखता है कि कैसे आप चलकर आ रहे हैं एंड उनकी नज़र हमेशा आपके ऊपर होती है. वो आपको हेड टू टो तक पूरा एनालाइज कर रहे होते हैं कि आप कैसे चलकर आ रहे हैं, आपके चेहरे पर स्माइल है कि नहीं है, आपका पेट तो नहीं निकला हुआ है. First of all, smile is very important factor. So you should always have a good smile on your face while coming in an interview. So you should always have a smile on your face because interviewer is noticing every single thing and आपका चेहरा डल नहीं लगना चाहिए. So the next point is your attire. आपका attire वो notice करेंगे कि आपने किस अटायर के कपड़े पहने हुए हैं. लाइक विच फैब्रिक यू आर वेयरिंग, कलर, ड्रेसिंग सेंस, ऑर्गेनाइजेशन, क्लीनलीनेस कि आपके कपड़ों पे कहीं पे भी सब्जी के दाग या फिर कुछ लगा हुआ तो नहीं है, आपके गंदे कपड़े तो नहीं है, एंड आपने क्लोथ्स को आयरन किया हुआ है नहीं. सो योर क्लोथ शुड बी वेल फिटेड, वेल ऑर्गेनाइज, और आप
थोड़े से ऑर्गेनाइज और ग्रूम लगने चाहिए। सो मैं कुछ बेसिक नॉलेज देता हूँ आपको अटायर को लेके कि फॉर बॉयज कि आपका बेल्ट और शूज का कलर सेम होना चाहिए, लाइक ब्राउन या फिर ब्लैक। These are the two best color that you can wear. For girls, nail polish और लिपस्टिक का कलर सेम होना चाहिए and the best color is red. Red को wear करो। And these are the common things for boys. आपके नेल बिल्कुल कट होने चाहिए प्रॉपरली एंड बिल्कुल वो नीट एंड क्लीन लगने चाहिए। एंड फॉर गर्ल्स, अगर आपके नेल्स बड़े हैं तो रख सकते हैं आप बड़े, अगर कोई भी उनमें से कोई एक टूटा हुआ है तो आपको सारे प्रॉपरली कट करने पड़ेंगे, या फिर कोई भी ऐसा नहीं होना चाहिए कोई स्क्वायर है कोई भी रेक्टेंगल है। सो इस तरीके के नहीं होने चाहिए। अगर आपके बड़े नेल्स है तो रख सकते हैं, लेकिन अगर टूटा हुआ है कोई भी एक भी तो आपको प्रॉपरली उसको कट करना पड़ेगा। एंड बॉयज के लिए टाई कंपलसरी है एंड द बेस्ट कलर इज ब्लैक। एंड फॉर गर्ल्स स्कार्फ पहन सकते हैं, कंपलसरी नहीं है, बट यू कैन वेयर इट, इट विल मेक यू मोर प्रेजेंटेबल एंड ब्यूटीफुल। डोंट वेयर एनी फंकी कलर्स इन दिस स्कार्फ, you can just go with the decent colors. And attire should be business attire for both boys and girls. कोई भी casual attire में नहीं जाएगा इंटरव्यू देने के लिए। And for girls you can wear shirt with skirt and also don't forget your stockings. And stocking के लिए दो कलर्स हैं, black and skin color, जो आप वेयर कर सकते हैं। एंड वो आप देख लेना कि आपको ब्लैक पहनना है फिर स्किन कलर की स्टॉकिंग्स पहननी है। सो द नेक्स्ट पॉइंट इज कॉन्फिडेंस एंड स्मार्टनेस। इसके अंदर 3 पॉइंट्स हैं। मम्बलिंग, दे विल चेक कि आप फंबल करते हैं कि नहीं करते हैं, लाइक इन बिटवीन सेंटेंसेस, डोंट डू दिस, यू शुड नॉट डू दैट। एंड लिटिल फंबलिंग इज गुड, बट ज़्यादा होगी तो दिक्कत हो सकती है। एंड द सेकेंड वन इज स्माइलिंग वाइल गिविंग अ आंसर। एंड द थर्ड पॉइंट इज आई कॉन्टैक्ट। Don't continuously stare at the interviewer, it will make him or her uncomfortable. Your smile should be natural while giving the answer. Don't make any fake smile. Interviewer will easily notice it and it will create a problem for you. And जहाँ पर स्माइल करना है वहाँ पर स्माइल करना, कि हर जगह पे स्माइल कर रहे हो, इंटरव्यूअर कुछ पूछ रहा है अलग एंड आप उस पर भी स्माइल करके आंसर दे रहे हो। सो अपनी सिचुएशन को देखना एंड उसके हिसाब से स्माइल करना। सो द लास्ट बट नॉट द least इज फ्लुएंसी. It means you should speak a sentence in a one go, like I brought up in Delhi, I am this much year old. So don't correct yourself in the middle of the sentence कि अभी मैंने ये बोल देता हूँ एंड नहीं ये नहीं बोलना था मुझे, अब ये बोल देता हूँ। सो ये मत करना इंटरव्यूअर के सामने। सो बहुत लोगों को इस स्टेज में भी कन्फ्यूजन रहते हैं कि हम कैबिन क्रू के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो हमें इंग्लिश सीखनी चाहिए नहीं सीखनी चाहिए। सो इंग्लिश इज़ वेरी इंपॉर्टेंट लैंग्वेज इन कैबिन क्रू फील्ड, सो यू मस्ट नो इट। एंड अगर आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है तो आप स्टार्ट कर दीजिए अपनी ग्रामर स्किल्स पे फोकस करना, क्योंकि ग्रामर नीश होती है इंग्लिश की। एंड आप इंग्लिश के लिए कोचिंग भी ले सकते हैं, ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं टू मेक योर English much better. So these are the things which interviewer will notice when you come for the interview. First is you shouldn't be overweight. You should always have a smile on your face. Your attire, confidence and smartness, and last but not the least, fluency. So I hope आप सबके डाउट क्लियर हो चुके होंगे related to cabin crew training and cabin crew interview. And अगर आपके स्टिल अभी भी कोई भी डाउट्स हैं तो लाइक बटन के नीचे कमेंट कर देना, मैं सेपरेट वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। एंड ऑल्सो लेट मी नो कि आप मेरा फ्रैंकलिन इंस्टीट्यूट का एक्सपीरियंस जानना चाहते हैं कि नहीं, क्योंकि आई जस्ट कंप्लीटेड माय डिप्लोमा फ्रॉम माय फ्रैंकलिन इंस्टीट्यूट। तो इस वीडियो का गोल रखते हैं 1000 लाइक्स। अगर इस वीडियो पे 1000 लाइक्स कंप्लीट हो गए तो आई विल मेक अ सेपरेट वीडियो ऑन माय फ्रैंकलिन इंस्टीट्यूट एक्सपीरियंस। सो दैट्स प्रीटी मच इट फॉर दिस वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल को। आप बहुत सारे लोग चैनल को देखते हैं, वीडियोस को देखते हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं। सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना एंड मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय।